हाय गैस, मेरे पास आज फिलिप्स का एक होम थिएटर आया है। इसका प्रॉब्लम है कि ये आउटपुट नहीं दे पा रहा है, मतलब साउंड नहीं बना पा रहा है। इसमें 3 में साउंड आ पा रहे हैं, लेकिन नीचे वाला 2 में साउंड नहीं आ रहे हैं। तो आज इसको मैं जब सर्किट खोल के देखा तो इसमें ये ट्रांजिस्टर जला हुआ है। देखिए पूरा जल चुके हैं। और ये मुझे डाउट था कि ये डायोड भी जला हुआ, लेकिन मैं मल्टीमीटर से चेक किया तो लीक नहीं कर रहा है, माने सही है। मैं इसका हीट सिंक का सब नट खोल चुका हूँ। मैं अभी ये हीट सिंक को निकालूँगा। मैं इसका बैक साइड में ऑडियो आईसी भी देखा तो ये आईसी सही है, हीट नहीं हो रहा है, नॉर्मली है। मैं अभी इसका हीट सिंक निकालूँगा। इसमें पैकिंग दिया तो थोड़ा टाइट है ये। देखिए पूरा काला हो चुके हैं जल के। इसे सोल्डरिंग आयरन से हीट करके इसे निकालना पड़ेंगे। ये दोनों आईसी जा चुके हैं, दोनों माने ट्रांजिस्टर TDA 2030A, ये दोनों जा चुके हैं। तो मैं अभी इसे निकाल देता हूँ। ये मैं निकाल चुका हूँ। देखिए ये दोनों आईसी को रिप्लेसमेंट कर दिया हूँ, देख सकते हैं ये। सॉरी गाइज, मैं देखा नहीं जाया क्योंकि वीडियो लंबा हो जाता, तो इसलिए मैं वो क्लिप को काट दिया हूँ। अभी इसमें ये जितने कोड है इसको सेट करेंगे। ये वायर को थोड़ा सही कर लेते हैं। ये सब ऊपर का कनेक्टर को यहाँ पे कनेक्ट कर देते हैं। ये हमारे जो बेस आते हैं जिसमें सही तरह से कनेक्ट कर देते हैं कि जाकि लूज ना हो, क्योंकि बेस मारने से वो लूज हो सकते हैं, तो इसलिए ये हमारे जो वायर है ये ऑडियो इनपुट है। ऑडियो इनपुट के कनेक्ट कर देते हैं। और ये डिस्टर्ब हो रहे, ये तार को खोल देते हैं ताकि एक साथ में छोटे बड़े तार है तो थोड़ा डिस्टर्ब हो रहा है। सॉरी गैस, इतना दिन के बाद वीडियो बनाने के लिए थोड़ा काम में बिजी था, तो इसलिए नहीं वीडियो बना पा रहा था। ये हमारे 5 वोल्ट पावर सप्लाई के लिए है। ये मेन ट्रांसफार्मर से आया हुआ है। और हमारे ये 12 वोल्ट मेन ट्रांसफार्मर से आए हुए हैं, जो इनपुट 220-230 लेते हैं और आउटपुट 12 देते हैं। ये हमारे डिस्प्ले कनेक्टर को कनेक्ट कर देते हैं, जो हमारे आगे में डिस्प्ले जो शो होते हैं। और ये हमारा मेन वायर जिसमें मैं काटा था, जो थोड़ा प्रॉब्लम हो रहे थे, छोटा वायर होने के तो सर्किट नहीं निकल रहा था, तो मैं काटा था। इसे ज्वाइंट करके इसमें
टेप लगा देते हैं। इसमें एक चीज़ अच्छा दिया हुआ है कि जो उसमें फ्यूज दिया हुआ है, वो अगर कुछ भी होने से शॉर्ट सर्किट तो फ्यूज प्रोटेक्ट करते हैं। इसका साउंड भी अच्छा है, मैं चेक कर चुका हूँ, मैं दिखाऊंगा। और ये एसी का है, फ्यूज लगा देते हैं इसे। इसका होल्डर भी मस्त दिया हुआ है, अच्छी तरह से टाइट कर देते हैं। अभी चलते हैं इसके बैक साइड। ये एंटीना का वायर है जो FM के लिए यूज करते हैं, तो इसे टाइट कर देते हैं। एक काफ़ी पुरानी हो गए थे, जो कस्टमर आया था वो देखने के लिए, वो ये नीचे वाला 2 में साउंड नहीं मार था, उसी में चेक करेंगे। दूसरा वाला कनेक्ट कर देते हैं, अभी ऑन करते हैं। ये ऑन ऑक्स मोड में है, सुनिए भैया कैसा है। अभी थोड़ा वॉल्यूम बढ़ा कर देखते हैं कैसा आ रहा साउंड। आप लोग सुन सकते हैं, देखिए कितना मस्त बज रहे हैं। ये थोड़ा फ्रेम लूज है तो वाइब्रेशन हो रहा है, फुले हुए है बॉडी, तो आगे से सुन सकते हैं भैया कैसा बज रहे हैं। भाई आप लोग को अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करिएगा। ये देखिए फिलिप्स का है, मैं आगे देखा नहीं पाया था, कंपनी तो पहले ही खोल दिया था तो इसीलिए सॉरी। अभी हिंट सिंक लगा के इसे फिट कर देता हूँ। थैंक यू फॉर वॉचिंग। जय हिंद।